नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे परसेस क्लस्टर के बीच में बसे हुए ब्लैक होल की। जून 2014 को चंद्रा एक्सरे द्वारा परसेस क्लस्टर की पहली इमेज ली गई थी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं चंद्रा एक्सरे ऑब्जर्वेटरी क्या है? ये एक टेलीस्कोप है जिसे 23 जुलाई 1999 को नासा द्वारा यहाँ से लॉन्च किया गया था। इसका नाम एक भारतीय वैज्ञानिक सुब्रमण्यम चंद्रशेखर उनके सम्मान में चंद्रा करके रखा गया है। दोस्तों, परसेस गैलेक्सी के केंद्र में एक विशाल ब्लैक होल की आवाज़ को खोजा गया है। यह ब्लैक होल परसेस गैलेक्सी क्लस्टर में मौजूद है। अब नासा ने ब्लैक होल की आवाज़ जारी की है। 250 मिलियन प्रकाश वर्ष दूर इस ब्लैक होल में गैस और प्लाज्मा के जरिए बढ़ने वाली वास्तविक ध्वनि तरंगों को खोजा गया है। ब्लैक होल के आसपास मौजूद गैसों ने उसकी आवाज़ को रिकॉर्ड करने में नासा के वैज्ञानिकों को मदद की है। दोस्तों, आप जिस ब्लैक होल की आवाज़ को अभी सुन रहे थे वो उसकी असली फ्रीक्वेंसी से 1440 लाख करोड़ से 2880 लाख करोड़ गुना ज़्यादा फ्रीक्वेंसी में सुन रहे थे। नासा ने ब्लैक होल की आवाज़ जारी करते हुए अपने ट्वीट में लिखा है, यह गलत धारणा है कि अंतरिक्ष में कोई आवाज़ नहीं है, क्योंकि आकाशगंगा खाली है जिससे ध्वनि तरंगों को यात्रा करने का कोई रास्ता नहीं मिलता। इस गैलेक्सी क्लस्टर में इतनी गैसें हैं कि हमने वास्तविक आवाज़ को पकड़ लिया है। यह एक ब्लैक होल की एम्पलीफायर और अन्य डेटा के साथ मिक्स करके बनाई गई आवाज़ है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।